लव्स, व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप यू ऑल आर सेफ एंड डूइंग ग्रेट। सो आज मैं शेयर करने वाली हूँ ये मेकअप लुक। दिस इज अ फुल ग्लैम वेडिंग गेस्ट मेकअप लुक। वेल, आप इस चाहो तो किसी भी स्पेशल ओकेजन में कैरी कर सकते हो। एंड दिस इज अ गॉर्जियस मेकअप लुक एंड येट वेरी इजी टू क्रिएट। एंड आई हैव यूज्ड ऑल अफोर्डेबल प्रोडक्ट्स लाइक एक को छोड़ के, एंड आई ट्राई टू यूज लेस प्रोडक्ट्स ऑल्सो। सो इफ यू नो हाउ आई गॉट दिस ब्यूटिफुल गॉर्जियस ग्लैम लुक, देन प्लीज कीप ऑन वॉचिंग। एंड बिफोर स्टार्टिंग, इफ यू आर न्यू टू माई चैनल, what are you doing guys, subscribe, press the bell icon, and yep, let's get started. So first make sheet mask use karungi, and I'm using here the Dermaco 1% collagen and peptide sheet mask for plump and tight skin. This sheet mask reduces fine lines and wrinkles while making your skin light, soft and supple, and it has non-sticky formula with a powerful combination of peptides and collagen jo skin ko rejuvenate karne mein help karta hai and skin ko bright and radiant look deta hai. And it's India's first sheet mask with 1% collagen and peptides, and it is also fragrance free and it's safe for all skin types including sensitive one. It has also hyaluronic acid jo skin ki moisture retention capacity ko increase karta hai, and it helps to restore suppleness to dehydrated skin of all types. So I'm gonna keep it for 15 to 20 minutes and then I'm gonna remove it, and my skin feels super supple and fresh right now, and also it makes my skin super duper hydrated. I'm gonna massage it into my skin jab tak ki jo serum hai mere skin pe absorb nahi ho jata. After this you have to use a sunscreen, and I'm using the Dermaco 1% hyaluronic sunscreen aqua gel with SPF 50 PA++. They also have 5% niacinamide sheet mask, 1.5% AHA BHA sheet mask, 1% salicylic acid sheet mask, and also 1% kojic and arbutin sheet masks. The Dermaco is designed by dermatologists, and all new products launched by the Dermaco are fragrance free. So I will linking these products in the description box for you to check out, and you can also use my code that is Shamir20 to get 20% off on thedermaco.com. Next, I'm using Nykaa Prep Me Up Primer to prime my face, and it's a silicone based primer. It's gonna fill your pores very well, it's gonna blur out your pores and give you a smooth skin taki aapka jo foundation hai iske baad achhe tarah se blend ho sake. Next I'm gonna do my eyes first, and main ek cello tape stick kar rahi hu to get that sharp edgy eye look. I'm using NYX HD concealer, and मैं इसे अपने आईज के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ एज एन आई शेडो बेस. एंड आई एम यूजिंग कप्स एंड लैशेज कंसीलर ब्रश टू ब्लेंड दिस वन आउट. देन आई एम यूजिंग स्विस ब्यूटी लूज पाउडर, एंड मैं सेट कर लूँगी अच्छी तरह से ताकि क्रीजेस ना आए. आई एम यूजिंग मेबलिन जेल लाइनर. मैं एक फ्लैट फेडर ब्रश में लेके मैं एकदम आउटर कॉर्नर से स्टार्ट करूँगी, एंड धीरे धीरे मैं अपने इसे इनर कॉर्नर तक इनर आईलिड तक लेके आऊँगी. आई एम स्लोली बिल्डिंग द इंटेंसिटी बिकॉज इट्स अ जेल लाइनर, इट टेंड्स टू गेट ड्राई वेरी क्विकली, सो वर्क वेरी फास्ट विथ इट. नेक्स्ट आई एम यूजिंग मार्स आई शेडो पैलेट, एंड इसे जो डार्क ब्राउन शेड है इसे एक स्मॉल पेंसिल ब्रश में लेके मैं इस ब्लैक जेल लाइनर के ऊपर से अप्लाई करूँगी एंड ब्लेंड करूँगी. एंड आई एम मेंटेनिंग दैट सेम विंग शेप, एंड आई एम कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन द आउटर कॉर्नर ओनली. नेक्स्ट आई एम यूजिंग इनसाइड लिक्विड ग्लिटर आई शेडो, एंड आई एम फिंगर की हेल्प से लेके मैं इसे अपने आईलिड के ऊपर अप्लाई करूँगी. इससे ना ज़्यादा प्रोमिनेंट समझ में आता है ग्लिटर पार्टिकल्स, एंड क्योंकि इट हैज़ ओनली ग्लिटर्स नो कलर्स, सो या इट्स गोना मेक दिस लुक मोर पॉपी. आई एम यूजिंग अ स्मॉल लाइनर ब्रश, एंड मैं जेल लाइनर को लेके मेरे अपर वाटर लाइन पर अप्लाई करूँगी, एंड थोड़ा सा इंटेंसीफाई करूँगी मेरे अपर लैश लाइन को भी. नेक्स्ट आई एम एक्सटेंडिंग माई इनर कॉर्नर अ बिट ताकि आई लुक थोड़ा सा लॉन्ग इलांगेटेड एंड अच्छा लगे. नाउ थोड़ा सेटिस्फाइंग मोमेंट चल रहा है यहाँ पे. आई एम रिमूविंग माई टेप, and you can definitely see how sharp it's looking. And next I'm using L'Oreal Infallible 24-hour wear foundation, and मैं इसे अपने पहले तो फिंगर क्लिप से अप्लाई करूँगी पूरी फेस पे. ये थोड़ा सा येलो वाला टोन पे है, आई डोंट नो अभी मेरी स्किन से थोड़ा ज़्यादा येलो लग रहा है, बट पहले ये मैच कर जाता एग्जैक्टली, सो मेरा स्किन टोन भी चेंज हो रहा है क्या, आई डोंट नो. सो मैं अप्लाई करूँगी, उसके बाद मैं यूज़ करूँगी कप्स एंड लैशेज का फाउंडेशन ब्रश टू ब्लेंड दिस वन आउट. यू कैन यूज़ अ ब्यूटी ब्लेंडर ऑल्सो. सो दिस फाउंडेशन इज़ मैट
एंड इट्स डेफिनेटली अ मीडियम टू हाई कवरेज फाउंडेशन. नेक्स्ट मैं सेम नीस कंसीलर का यूज़ करूँगी, जस्ट बहुत ही कम अप्लाई करूँगी जस्ट हाईलाइट करने के लिए फेस को. एंड आई एम यूजिंग कप्स एंड लैशेज स्मॉल कंसीलर ब्रश टू ब्लेंड माई कंसीलर एंड इट हैज़ अ वेरी नाइस कवरेज. नेक्स्ट टू सेट माई कंसीलर इन प्लेस आई एम यूजिंग सेम स्विस ब्यूटी लूज पाउडर एंड मैं इसे एक स्पंज की हेल्प से लेके पहले तो मैं अपने अंडर आई एरिया को सेट करूँगी एंड जहाँ जहाँ यू नो आई टेंड टू क्रीज अ लॉट वहाँ पर सेट करूँगी एंड देन मैं पूरी फेस को भी थोड़ा थोड़ा सेट करूँगी इंक्लूडिंग माई नेक. आई एम सेटिंग माई फेस विद मिस क्लेयर ड्यूई फिनिश सेटिंग स्प्रे एंड मैं पूरे फेस अच्छे से स्प्रे कर लूँगी एंड इसे अपने आप ड्राई होने दूँगी. आफ्टर दैट आई एम यूजिंग द सेम आई शेडो पैलेट, इसमें से ये ऑरेंजिश बर्न ऑरेंज शेड को लेके फ्लैश ब्रश की हेल्प से अपने लोअर लैशेज पर अप्लाई करूँगी. आई एम यूजिंग अ स्मॉल फ्लफी ब्लेंडिंग ब्रश टू ब्लेंड दिस वन आउट. आई एम यूजिंग दैट सेम जेल लाइनर मेरे लोअर वाटर लाइन पे. नेक्स्ट टाइम आई यूज द मस्कारा एंड यूजिंग हियर मेबलिन सॉरी वेट एंड वाइल्ड मेगालेंथ मस्कारा. आई एम कर्लिंग माई लैशेज एंड आई एम अप्लाई कपल ऑफ कोट्स ऑफ इट बिकॉज अगेन आई एम स्किपिंग फॉल्सीज. आई डोंट नो व्हाट हैपेंड टू मी बट या मैं फॉल्सीज अभी स्किप कर रही हूँ हर मेकअप ट्यूटोरियल पे बिकॉज आई फील लाइक दिस इज मोर रियलिस्टिक. आई डोंट नो मेरा मूड कभी भी चेंज हो सकता है. सो यू कैन सी माई आईज आर लुकिंग वेरी प्रिटी एंड यू नो बिग एंड ड्रोमैटिक. सो आई एम यूजिंग दिस सेम आई शेडो पैलेट में से ये जो शेड है ब्राउनिश शेड इसे लेके अपने मैं कॉन्टोर कर लूँगी फेस को. वेल दिस इज एन ऑप्शनल स्टेप अगेन यू कैन इफ यू फील कम्फर्टेबल यू कैन डू इट और यू कैन जस्ट स्किप इट अप्लाई द ब्लश एंड हाइलाइटर एंड यू गुड टू गो. सो इसे ना आपका जो फोटोज है बड़ा अच्छा आता है एकदम, इसलिए आई प्रेफर कॉन्टोरिंग माई नोज एटलीस्ट अगर मैं स्किन मतलब फेस को भी ना कर रही हूँ तो. And the shade exactly matches my skin tone. Next, मैं ये जो peachy shade है इसे लेके अपना blush apply करूँगी and you can see it's working beautifully. Next, एक small brush के हेल्प से मैं अपने face को highlight कर लूँगी using that same palette. So yeah, you can use one palette in different like multiple ways. अगर आपका palette में से सही सब color हो तो. And this color is a very good one. I'm using my finger to highlight my inner corner. And I'm using this dark brown shade to fill my brows. And I'm using Kapsan Lashish Kai eyebrow brush. So last for the lipstick, I'm using Masaba by Nykaa lipstick in the shade Believe in You. And this is a beautiful reddish maroonish shade, I must say. Yeah, exactly like nude maroon. What can I say? Like a dark brick shade. And it's looking beautiful with this eye look. You know, jo low lashes ne apply kiya hai na, uske sath kaafi match kar raha hai. So yeah, you can wear this look with any black outfit, any red outfit, any yellow outfit. बहुत ही खूबसूरत लगेगा. एंड मैंने एक बिंदी ऐड किया है, मैंने एक जूड़ा ऐड किया है. एंड बाय द वे द नेकलेस आई एम वेयरिंग ये मैंने ऑफलाइन परचेज किया है सो उसका मैं लिंक नहीं दे सकती आपको. सो दिस इज माय फाइनल लुक यू गाइस. लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन कि आपको ये लुक कैसा लगा. That was it for today's video. I hope you guys enjoyed it. And if you want to recreate this look, definitely you can. बस मुझे टैग करो इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाल के ताकि मुझे पता चले कि आप मेरा लुक क्रिएट कर रहे हो. आई लव टू सी योर लुक्स. इफ यू हैव एनी वीडियो सजेशंस प्लीज लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन बिलो एंड आई विल सी यू गाइस इन माय नेक्स्ट वीडियो. टिल देन बाय, टेक केयर एंड आई लव यू ऑल.